एम न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल है। सड़क पर हिफाजत एक मौजज़ाती वाक़या, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा। ज़िंदगी बहुत कीमती है, लेकिन काकीनाडा में एक बाइक सवार ने तेज़ रफ्तारी और लापरवाही की वजह से अपनी जान खतरे में डाल दी। ये एक मौजज़ाती फ़रार की कहानी है जो हम सब के लिए एक सबक है। नरेंद्र नामी फोटोग्राफर, जो खुद एक बाइक पर थे, सड़क पर जा रहे एक सीमेंट मिक्सिंग ट्रक के बिल्कुल पीछे थे। इन्होंने अचानक रफ्तार बढ़ाई और ख़तरनाक अंदाज में ट्रक को बाएं तरफ से ओवरटेक करने की कोशिश की। इस कोशिश में नरेंद्र का तवाज़ुन बिगड़ा और वो ट्रक के दो पहियों के दरमियान आकर गिर गए। एक लम्हे के लिए ऐसा लगा कि सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन खुशकिस्मती ने इनका साथ दिया और वो एक खौफनाक हादसे में कुचले जाने से बच गए। ये मंजर सवाल खड़ा करता है कि क्या इतनी जल्दी क्यों? सड़क पर 1 या 2 मिनट बचाने के लिए ज़िंदगी को दांव पर लगाना, क्या ये अक्लमंदी है? भारी गाड़ियां जैसे ट्रकों के बाएं जानिब ब्लाइंड स्पॉट बहुत बड़े होते हैं। ड्राइवर को बाएं तरफ से आने वाली छोटी गाड़ियां नज़र नहीं आती और ज़रा सी गलती भी जानलेवा हो सकती है। सड़क पर हमेशा सब्र से काम लें, भारी गाड़ियों से महफूज फासला रखें और बाएं तरफ से ओवरटेक करने की गलती कभी ना करें। याद रखें, नरेंद्र खुशकिस्मत थे, लेकिन किस्मत हर बार आपका साथ नहीं देती। अपनी ज़िंदगी की कदर करें, रोड सेफ्टी को अपनाएं। आइए देखते हैं ये वीडियो। ऐसे ही अहम और ख़ास खबरों के लिए एम न्यूज़ को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर भी जरूर।